मेरे पास जो है बजाज की पल्सर N160 है, जिसको मैंने लगभग अभी ना 35,000 चला दिया है। और 35,000 चलाने के बाद उसमें कुछ थोड़ी नॉर्मल सी प्रॉब्लम जो आई हैं अब तक, यानी कि मैंने उसको चैन स्पॉकेट चेंज करा दिया है। और उसका जो है 35,000 पे मैंने अब तक टायर को चेंज कराया है। इतना चलाने के बाद मुझे उसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम लग रही है, यानी कि 80 से 90 किलोमीटर चलाने के बाद उसके इंजन में से कुछ इस प्रकार से आवाज़ आती है। मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ, फिर उसके बाद आप बताना कि उसमें यानी कि जो टाइमिंग चेन होती है उसकी आवाज़ है या फिर कोई और प्रॉब्लम है। मैंने ना अभी जाके नॉर्मल उसको मतलब महसूस किया है। मैं दिखाता हूँ आपको, फिर आप बताना कमेंट करके।